तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme C33 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप Realme C33 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका वॉल्यूम बहुत कम हो गया है या आपका स्पीकर फट गया है या बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है, यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह आपके फ़ोन में होता है, इसको ऑन करते ही ठीक हो जाएगा। और भी दो इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, जिसको करने के बाद आपका Realme C33 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद इसके लिए आपको आना पेन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको आना साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो चलिए देन यहाँ पर आने के बाद मीडिया को आपको यहाँ पर फुल कर देना है। देन आपको नीचे मिलेगा रियल साउंड टेक्नोलॉजी, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे रियल HD साउंड को ऑन कर देना है। देन स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक दिया है, आपको स्मार्ट पर करके छोड़ देना है। इससे आपका Realme C33 का आवाज़ काफ़ी बूस्ट हो जाता है। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब चलिए दूसरा सेटिंग बताता हूँ। दूसरा सेटिंग करने के लिए आपको आना फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। अब आपको एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। देन आपको हियरिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिखाई देगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके एंड्रॉयड फ़ोन में बंद होता है, इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने से आपका Realme C33 का आवाज़ काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। तो आपको डेफिनेटली सेटिंग को कर देना है। तो चलिए सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग, तीसरा सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो अब आपको बैक आना है, दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है। देन नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, अबाउट फ़ोन में जाके वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। चलिए थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपको सेटिंग दिखाई देगा इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका Realme C33 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, चाहे आपका स्पीकर फट गया होगा तब भी आपका आवाज़ ठीक हो जाएगा। तो यही बस आपको सेटिंग करना है। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।